अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ब्रीडिंग सीजन के बाद बर्ड्स को फ्लाइट केज में छोड़ना बड़ा अच्छा साबित होता है। उसकी वजह यह है कि ब्रीडिंग सीजन में आपने बर्ड से काफ़ी ब्रीड ली है और उसके बाद वो वीक हो जाते हैं। अब उनको एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, उनको एक्स्ट्रा डाइट की ज़रूरत है, जो कि आप एक सिंगल केज में दिन में मल्टीपल टाइम्स उनको सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, इसके बाद सप्लीमेंट्स और पैलेट्स डाल सकते हैं। अच्छा, फ्लाइट केज में छोड़ने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि बर्ड एक दूसरे को देख के ज़्यादा खाता है। जब भी मैं फ्लाइट केज में बर्ड्स को छोड़ता हूँ, जो बर्ड्स पैलेट्स नहीं खाते वो दूसरे भी पैलेट्स खाना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा हफ्ते में एक दफ़ा मैं इनको कैल्शियम और मल्टीविटामिन्स डालता हूँ, जो कि ब्रीडिंग सीजन में 3 दिन के बराबर है। चूँकि इनका गर्मियों में वाटर इनटेक ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इनको बहुत फ़ायदा होता है। तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि अपने बर्ड्स को फ्लाइट केज में ज़रूर छोड़ें, ताकि